हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। नया व्लॉग, नई शुरुआत आप सबके साथ, मेरी बहन के साथ। तो गाइज आज हम दोबारा से जा रहे हैं नई जगह विजिट करने। तो आज हम जाएंगे खड्ड में। खड्ड इज़ अ फॉर्म ऑफ रिवर जहाँ पे बड़े बड़े पत्थर होते हैं, तो हिमाचली लैंग्वेज में उसको खड्ड कहते हैं। अंडरस्टूड है ना वंशिका? या तो उसको कहते हैं खड्ड। भाई क्या दिखाना है आज मेरे को? आज मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ शिवजी बूटी। शिवजी बूटी? हाँ, शिवजी बूटी, वाओ। शिवजी बूटी जिसको लगा के जो होते हैं गोटा बनता है, गोटा है जिस पत्ते को बना के बनता है वो हमारे जंगल में पाया जाता है। उसको चलो आज दिखा। अगेन देखो गाइस, रास्ते देखो तुम कैसे, हम कैसे यहाँ पे सरवाइव करते हैं। मुझे पता है मैं कैसे रहती हूँ यहाँ पे। जंगली लोग बैंस आपको नहीं पता, हमें बताओ। देखो वो देखो वो देखो गाइस, बंदर गाइस कैसे दौड़ा बंदर। गाइस मैं भी गिर गया था आते समय और मेरे हाथ में लग गई। इधर थोड़ी सी पर मैं बच गया, फिर बच गया। गाइस मेरा भाई ना हर तरह की आवाजें निकालता है मुंह से, एनिमल्स तो की। मैं कोयल की आवाज निकालूंगा और के मतलब मेरा थोड़ा गला खराब है जिसकी वजह से। और कई बार क्या होता है जब हम जंगल में आते हैं तो जैसे कोयल की आवाज निकाले तो पक्षी भी रिप्लाई करते हैं हमारा। हाँ, लेट्स ट्राई। चलो देखता हूँ इधर जैसे ना, उधर जैसे मैं देखता हूँ कोई जानवर है उधर जैसे। कैमरा कीजिए, कहाँ? वहां पर करता हूँ, वहां पर उस तरफ उस तरफ हो सकते हैं कोई पंछी। बोलो। सुनाई दे रही? वाह गाइस, ये जो आप रास्ते देख रहे हो ये प्राचीन रास्ते हैं। देखो घास जम गया हुआ है, देखो, देखा आपने? हम इन प्राचीन रास्तों से अपनी मंजिल में जाएंगे। तो गाइस अब हम कंफ्यूज हो चुके हैं हम कौन से रास्ते से जाए, क्योंकि यहाँ पे 4 रास्ते हैं। 4 रास्ते ऐसे हैं कि ये एक रास्ता है, एक रास्ता ये है, एक रास्ता ये है, और कहाँ से जाना है यार? बर्फीले बंदे हमें फॉलो करो। हाँ और तो ये देखो ये जंगली किसी जंगली गोबर गाइस, जंगली ये किसी जानवर का है, जानवर का गोबर है। चलो मैं आपको प्राचीन बड़े बड़े पत्थर थे, प्राचीन बड़े बड़े पत्थर दिखाएंगे। ये जो पत्थर इनको बोलते हैं पांडवों ने लाके यहाँ पर। ओह माय गॉड, क्या है ये? ये देखो पत्थरों का रास्ता जो कि हमारे पूर्वजों ने बनाया था बहुत मेहनत करके। बहुत उन्हें मेहनत सोचो किस प्रकार से जो ये पत्थर है, देखो आप यहाँ पर देखो ये कैसे जो है प्लेन किए गए हैं छीनी से खोद के। सोचो उन्होंने कैसे इतने बड़े पत्थर उठाए होंगे। और बिल्कुल बिल्कुल ब्रो। अब ये देखो क्योंकि इनमें जरा भी सीमेंट नहीं है और ऐसे तरीके से सेट किए गए हैं। और पत्थरों का इसलिए उपयोग करते हैं क्योंकि पत्थरों के ऊपर जल्दी जो होती है काई नहीं लगती है। काई? जैसे जो ये जो सीमेंट वाले हैं स्लिप मारेंगे लेकिन पत्थर नहीं मारेंगे स्लिप। हैं? हाँ, इसलिए इन्होंने ऐसे बनाई थी और ऐसे ही तरीके से इन्होंने सेट किए कि आज भी नहीं ले। सीमेंट वाले टूट चुके हैं अभी तक पर ये नहीं टूटते हैं। और कम से कम ये 100-150 साल पुराने हैं रास्ते। 100-150 साल, वाओ। जूम करके बताओ। हाँ तो गाइस अब जो है ना, हम आ गए बोड़ी में। बोड़ी इज अ बावड़ी इज अ फॉर्म ऑफ लाइक, क्या होता है? बा मतलब कि जहाँ से ना पानी, नेचुरल पानी निकलता है और बहुत सही, बहुत दैट इज कॉल्ड बॉडी। हाँ तो वो नीचे, तो मैं वहां जाके दिखाती हूँ आपको कि कितना। अभी हम शिव मूर्ति ढूंढ रहे हैं। वैसे तो हम शिव मूर्ति ढूंढ रहे हैं क्योंकि हमने लड़कियों ने वहाँ शिव बूटी, यार मेरे को कुछ शिव बूटी मेरे को सिखाएंगे। और आज आपको पता है इसमें सुबह 5 बजे नहाई थी और इन्होंने मेरे को जहाँ पर फ्लड आया था अगस्त के महीने में ना, यहाँ पे बादल हाँ। पेड़ जो था ये गिर गया था। अरे यार इतना नुकसान हो गया था यहाँ पे, बहुत ज्यादा नुकसान हुआ, बहुत ज्यादा। सो फाइनली वी आर इन बोड़ी। पानी पी लिए, लेट्स। आप थक गए दीदी? यस, पकड़ी कैमरा पकड़। पापा सारे दिन नाल जाओ ना, एक करी खड़ जाओ। चलो व्लॉग चल ही रहा है। और हमारे ताऊ जी पता नहीं कुछ बोल रहे हैं और हमारे यहाँ पे शिव दीदी बोड़ी में पानी पीना है। चला कहाँ से पीना है? और शिव दीदी ये देखो ये 3 बोड़ी है। ये इस वाली बोड़ी का यूज हम करते हैं पानी पीने के लिए। ओके, इधर वो तो खुला नहीं भैया, खुला है। अभी शिव दीदी को हम बताएंगे। हाँ खुला तो है यहाँ से। गाइस पहले समय में दिखाना। आप तो ये पक्की कर दी। पहले तो यहाँ पे ना मतलब ये होता था 2 पत्थर होते, पत्थरों के बीच से पानी निकलता था। यहाँ पर तो केकड़े भी होते हैं। केकड़े तो ये क्या था? ये क्या था? ये गंदी हो चुकी है, सवाल लग चुकी है यहाँ पे सवाल। ओके, यहाँ पर जो थे ना, जब मैं छोटा था ना, जब मैं छोटा तो मुझे मेरे घर वाले डराते थे ना।
यहाँ पे ये मेरे डैडी ने डाली फिश, पता वो बड़े वाली फिश जो है ये वाली। हाँ जैसे हम आए ना जैसे हम लेकर आए ना नदी से, और डैडी ने बोला ये बड़ी अच्छी मच्छी, इसको बाई में डालेंगे, और जैसे थे रखे ना डैडी ने वो डोंगा सा, और खुद ही उछल के इसमें चले गए। अब देखो कितने निक्के छोटे छोटे बच्चे हो चुके हैं इसके। अच्छा एक और चीज दिखानी, जो पानी पीने वाला है, जो पीने वाला पानी है वो दिखाते हैं। वो मर जाएगा जो पीने वाला पानी है वो यहाँ से आता है, यहाँ से। यहाँ पर जंगल लगाया ताकि कोई बंदर इसको तंग ना करे और ये ना करे, पानी को अशुद्ध ना करे कहीं। और यहाँ पे लोग इतने इतने बड़े, और देखो, और ये देखो हमारी मंजिल जो वो नीचे नदी तक है। वो नदी वो नीचे है, नीचे जा रही है। अभी नदी दिख नहीं रही है, अभी नदी दिख नहीं रही है। और दीदी देखो ये हमारे प्राचीन जो है ना, इस पेड़ की जो हम पूजा करते हैं, तो यहाँ पे प्राचीन मूर्तियां रखी गई हैं। इस जरा पेड़, ये देखो ये वाला पेड़, प्राचीन मूर्तियां देखो इधर। जब हम आएंगे वापस तब हम इधर पूजा करेंगे, जब हम वापस आएंगे ना तब यहाँ पे पूजा करेंगे। यहाँ पे बहुत रिचुअल्स है जो कि मुझे भी नहीं समझ आते कि यहाँ पे क्या क्या है। गाइस यहाँ पे नहाने, और देखो हमारे भाऊजी कैसे प्राचीन तरीके से अपने दांत साफ कर रहे हैं। हाँ, देखो दांतन के साथ। मैं बताना चाहती हूँ कि यहाँ पे लोग नहाने आते हैं ना, लड़के लोग। हाँ, रोज यहाँ पे नहाने आते हैं, उसकी वजह से इधर कैमरा करो। और यहाँ पे अपने कच्चे भी टांग के जाते हैं। और एक बात मैं आपको बताऊं कि जैसे सर्दी होती है, सर्दियाँ इसको पकड़ो ला, गिरने वाला ये सर्दियाँ, जैसे सर्दी होती है ना, सर्दियाँ तुम्हारी, इसका पानी जो होता है सर्दियों में, इसका पानी गर्म होता है। हाँ आप छू के देखो, छू के देखो। नहीं कुछ नहीं होता, छू के देखो, गर्म होगा, ठंडा नहीं होगा। ज्यादा ठंडा नहीं होता। अगर सुबह 5 बजे आओ ना, 5 बजे, तो इस पानी से भाप चल पड़ता है। अच्छा। और जब गर्मी आती है तब ये गर्मियों की जितना गर्म नहीं वो ठंडा हो जाता है। ये तो होती है कुदरत की करिश्मा। चलो नाइस है, कुदरत की करिश्मा। तो हम चलते हैं कुदरत। चलो हम आपको नीचे की ओर लेके चलते हैं। चलो ये ले शिव दीदी अपना कैमरा पकड़ लो। नहीं आप शूट करो। नहीं मैंने चलना भी, मेरे हाथ में दो गाइस, ये देखो शिव दीदी पकड़ा दो गाइस, मैं इनका नहीं मेरा बैग खतरनाक है। और गाइस ये देखो, ये जंगली जानवरों के लिए पानी पीने के लिए अलग से कुंड बनाया गया है। ये जंगली जानवरों के लिए यहाँ पे पानी में न गिर जाए इसलिए इनको अलग पानी बना दिया गया। नाइस। और देखो नाली की आवाज आ रही है, बहुत खतरनाक। चुप करो, बहुत बड़ा गाइस आपको आवाज आ रही होगी। इधर मैं पंछियों को लाता हूँ। गाइस हमारे एक पंछी पीछे आ रहा है। पंछी बनो उड़ते फिरो मस्त। वो भी देखो हमारे चाचा श्री के ऊपर कैमरा के ऊपर भी देसी तरीके से जो दांत साफ करे। जैसे कि मतलब हमारे पुराने परदादा वगैरह होते थे, तो वो उनके पास ब्रश नहीं होते, तो दातुन जो गांदले की बनती है उससे जो है अपने जो है दांत साफ किया करते हैं। गांदला इज कड़ी पत्ता, कड़ी पत्ते की जो वो। और मतलब साइंटिस्ट ने जब ये रिसर्च की तो उसमें उन्होंने पाया कि उसमें इतने ज्यादा पौष्टिक होते हैं कि वो हमारे दांतों के लिए और ज्यादा लाभदायक होते हैं। ये अभी ये कर रहे थे, इन्होंने अपने पीछे छुपा लिया, ये डंडे के साथ ब्रश कर रहे हैं। दिखाओ, ये देखो दातुन गाइस, दातुन गाइस। ये पानी जो है दीदी 12 महीने चलता रहता, कभी रुकता नहीं। ये बाई से जो एक्स्ट्रा पानी निकलता है ये सीधा नदी को जाता है। और ये इतना शुद्ध पानी, अगर यहाँ पर इसको चखा अपने पानी को, नहीं मैंने चख सकते हैं इसको। मैं नहीं चखूंगी। ये देखो ये मीठा होता है बिल्कुल। नाइस। पियो, नहीं होता, कुछ नहीं होता। मैंने पी ली। मीठा होता दीदी पानी, मीठा तो होता है गाइस, पर पत्थर चेक करो गाइस। नहीं दीदी। हाँ दीदी, रास्ते चेक करो आप, बस रास्तों को देखो, किन किन रास्तों से हमें। मैं तो आपको प्रेफर करता हूँ कि आप जूते उतार के चलो, नहीं तो आप फिसल जाओगे, है ना। आई एम ऑल्सो थिंकिंग अबाउट दिस, बट बहुत खतरनाक रास्ता है हमारे। ये एक्चुअली बहुत हमारे यहाँ पर घोड़े भी चल पाते हैं, घोड़े। ये स्लिपरी है यार। हमारे जैसे जो लोग होते हैं यहाँ पर वो चल सकते हैं यहाँ पे, जैसे कि हमारे चाचू श्री। ए चाचू श्री कुछ के मिनट क्या फिर कुछ के मिनट के गया फोन मेरा क्या ना ब्रदर यार, रास्ते देखो। ਹੁਣ भी होने लगे पार ले घर नंबर होया है स्टार्ट। और गाइस शिव दीदी जो यहाँ पर आ रहे हैं और ये पहाड़ी इनके ऊपर चला नहीं जा रहा है, इनसे पत्थर के ऊपर ये बहुत ज्यादा डर रहे हैं यार। एक्चुअली वो इट्स वेरी डिफिकल्ट टू चलना यहाँ पे, एक्चुअली बहुत डिफिकल्ट है। और रास्ते तो भाई साहब, थोड़ा मैं आपको कैमरा के इधर घूम के बता देता हूँ कि यहाँ पे रास्ते जो होते हैं ऐसे होते हैं, ऐसे पहाड़ी रास्ते पहाड़ों के बीच को काट के बनाए होते हैं। और यहाँ पे हमारी और यहाँ पे हमारे शतुरमुर्ग 2 चल रहे हैं, क्या ही बोलूँ गाइस। और गाइस मेरा झोलू जो है गिरने वाला है। ओह माय गॉड, मेरा झोलू बच गया। और गाइस ये बहुत अच्छा
मीम बन सकती है अगर आप इसके ऊपर ढंग से साएं तो। और देखो ये गाइस वो उससे मैं जो आपको बताया कि यहाँ पर जब आए थे, क्या बोलते फ्लड आया था, तो उसकी वजह से बहुत नुकसान हुआ, बहुत सारा गाइस जो हमारा नुकसान हुआ। और हमारे चाचा जी बता रहे हैं हमें थोड़ी हिस्ट्री हमारे जंगलों के बारे में। खत्म नहीं हो रहा गाइस, इतना लंबा रास्ता है। तो गाइस ये लो शिव दीदी अब आगे की जर्नी आपको खुद बताएंगी। रास्ता बहुत दीदी गरने का पेड़, ये गरने का पेड़ होता है, बहुत ये होता है, इसमें गरने लगते हैं छोटे छोटे। ये देखो अभी तो पके नहीं है ना, देखो मैं आपको गरने बताता हूँ। गरने ये देखो, यहाँ पर कैमरा फोकस करो इसको, जरीला हड़ी होता है, ये खट्टा होता है। खट्टा क्या खट्टा? हाँ तो खट्टा होता है ये प्राचीन मतलब जड़ी बूटियों की तरह इनको उपयोग करते हैं। जैसे हम सभी दवाएं खाते हैं, दवाएं से अच्छा में अगर ये चीजें खाए ना, हाँ, तो इसमें इतने गुण होते हैं, अवगुण गुण होते हैं। अवगुण ये काम दिख रही होगी। एक्चुअली जब यहाँ पर गद्दे आते हैं, जब सर्दियों के महीने में, तो वहाँ उनकी बकरियां आती हैं, तो सब मतलब खा जाती हैं फूलों वगैरह, जिसकी वजह से इनका जो है ना इस वक्त थोड़ी कम यहाँ पे घास फूस है, अभी थोड़ा प्लेन दिख रहा है बन, क्योंकि ऊपर तो आपने देखा ज्यादा था, क्योंकि अब गद्दे घरों के साइड नहीं आते ना ज्यादा, क्योंकि वो स्वाड़ू सुड़ू खा जाती है बकरियां। अच्छा, तो वैसे उनमें से एक गद्दी जो है वो मेरा दोस्त है। ओह वाओ नाइस। चाचू का भी दोस्त है एक गद्दी। रास्ता देखो, उसका नाम शिल्पा है यार। चाचू पंछी बनो उड़ते फिरो ऑन करते मैं। और शिव दीदी अगर यहाँ से टप गई सही सलामत, तो ये अपना iPhone 6 जो है चाचू को जो गिफ्ट कर देंगी। तो इसका मतलब को गिर जाओगे। दीदी को मैं टपा रहा हूँ, इधर पैर रखो, इधर पैर रखो, काम मेरे को दीदी को यहाँ पर चलना नहीं आता, इसलिए मैं गाइस इनको ले जा रहा हूँ। गाइस जब ये फ्लड आता है तो पूरे रास्ते में पानी पानी होता है, इतना खतरनाक रास्ता है नदी को पार करते हुए। और आगे नदी आने वाली है गाइस। और गाइस आगे जो है ना मतलब बहुत पुराने हमारे तीर्थ जो है, तीर्थ स्थल, क्योंकि हमारे एरिया में 4 तीर्थ है, सबसे बड़े तीर्थ, तो उनको बोलते हैं 4 बड़े तीर्थ है। तो उनमें से एक तीर्थ जो है वो इधर है, आगे आगे प्राचीन समय का जो है शमशान घाट है यहाँ पर, पूर्वजों के टाइम का। हाँ बहुत 500-600 साल पुराना। शिव दीदी को यहाँ पर और क्या ही बोल, पत्थर बता देना 500 साल पुराना पत्थर हमारे चाचू जी बता रहे हैं इसको। मैं नहीं बता रहा हूँ, मेरे चाचू जी ने हमें बता दिए, क्योंकि ये जो है हमारे परदादा जी ने हमें बताए हैं, हमारे चाचू जी को, क्योंकि तब तो मैं जन्मा नहीं था, लेकिन हमारे चाचू जी को, हमारे चाचू जी है, ये हमसे बहुत बुजुर्ग है, देखने में बुजुर्ग में नहीं बड़े हैं। और गाइस मेरा जो है झोलू जो है वो खिसक रहा है बार बार, तो क्या ही बोलूं मैं। तो गाइस हम अपनी मंजिल पर मुझे झोलू से ज्यादा शिवा दीदी की टेंशन है कि शिवा दीदी ना खिसक जाए। तो ऑलमोस्ट हम अपनी डेस्टिनी में पहुंच चुके हैं। अब गाइस मैं वाइड एंगल पर शूट कर रहा हूँ पूरा, क्योंकि वाइड एंगल से आपको जो मेरे को लगता है थोड़ा अच्छा नजारा दिखेगा। इसके तुरंत हमारी जर्नी खत्म होती है। ये मेरी भैंस है और ये धरती पे बोझ है। गाइस ये आपको डायलॉग पिछले ब्लॉग में भी सुनने को मिला होगा। देखो गाइस ये मेरी भैंस है, मुझे लग रहा है याक चल रहा है जैसे यहाँ पर, क्योंकि मैंने मनाली में देखा था याक वो भी ऐसा था ब्लैक रंग का। मैं झूला भी उस पर पता 100 रुपए ले लियो ना फोटो खिंचाने के मुझसे। हाँ ऑलमोस्ट वी रीच। ओ गाइस ये देखिए, ये देखो प्राचीन समय की दीदी, ये यहाँ पर जो थे ना, यहाँ पर ना हमारे जो है भंडारी बाबे रहते थे इस जंगल में। पर एक बात बताना चाहती हूँ कि ये इस जंगल, इस एरिया के भी बहुत रहस्यमयी बातें हैं, लाइक पैरानॉर्मल एक्टिविटीज में ये जगह महान है। और सबसे प्राचीन जो है हमारा जो है शमशान घाट, जिसके करीब में आपको लेके जा रहे वालों, आप डरना मत दीदी। क्या कम से कम 500-600 साल पुराना मतलब है ये सामने जो आपको दिख रहा है, ये पहले जो था ना यहीं पर लेके आया करते थे। ये देखो ये वाला, ये शमशान घाट आपको 4 दिख रहे होंगे स्तंभ इसके। दीदी जो आपको क्या बोलते हैं सर्कल में बता देंगे आपको वीडियो में एडिट करके। यहाँ पर देखो सामने पानी, देखो पानी यार, मतलब मेरे को लेना यार, मेरा हाँ तो हम पहुंच गए यार, मेरा ड्रीम पूरा हो गया। मैं कितने सालों से प्रयास कर रही थी इस जगह पे आने का, और मेरे को कोई लेके नहीं आता। गाइस वो देखो थोड़ा, ये गाइस जब नदी आती है, नदी जब जहाँ पर मैं खड़ा हूँ यहाँ तक जो है पानी का स्तर आ जाता है जब नदी आ जाती है यहाँ पर। हाँ बंसिको को पूछो,
बहुत यहाँ तक आ जाती है आराम से नदी। मैं और चाचू तो बहुत सारी मछलियाँ पकड़ के लेके जाते हैं घर को। बरसात में हम रोज मछलियाँ खाते हैं। 2 मिनट के लिए हम उधर चले। हैं? ये लो अपना फोन और मैं चला। मैंने हैं? वो देखो वो देखो वो देखो लोग उधर पहुंच गए हैं। ओ से को टकला भी हुई था। सो हम वैसे उधर साइड जाते हैं, वंशिका कर देगी मेरा शूट। चलो ये गाइस इस वैली को देखो, यहाँ पर जो पहाड़ दिख रहे हैं आपको, उन पहाड़ों का नजारा लो कितना बड़ा ये मतलब आ जाएगा। देखो शूटिंग चली है ना। ओ शिव दीदी चलिए उधर चल सकते हैं। और अच्छे से मेरा ज्यादा है। ओके तो हम जा रहे हैं डैम देखने। सो ऑलमोस्ट हम जगह देखो यार गई मतलब। हाँ जी ये सारे पत्थर हैं जिसके गोल गोल आ रहे अब आ रहे। तो आप पानी चेक करो। देखो कितने अच्छे अच्छे पत्थर को भी ले रहे हो वंशिक तो मना कर रहे हैं वो वहाँ जाने को, कह रहे गहरा पानी वहाँ पे। दे रहा मुझे। तो गाइस इतनी दूर आने सीधा रख, ऐसे ही रखना है। तो इतनी दूर आने के बाद प्यास तो लगती है भाई। प्यास से गर्मों के अकेला बंदा नहीं आ सकता यहाँ पे। पहाड़ों में और कैसे में पानी की बोतल जो है हमारी छूट गई है और आगे पानी मांग रही है, मांगे जा रहा है। तो मैं इनको पानी कैच करवा रही हूँ गाइस। 1 2 3 अगर मिस हो गया तो ओह ब्रो कैच हो गया। आ जाना ये बहुत डूबा होता है। यहाँ पता ही नहीं लगा। मैंने हिरन देखा, मैंने भी मार छोड़ा। मैंने घुमा लिया वहाँ पे। सीरियसली ये क्या है? ये खींच लेती है। तो जहाँ पे दलदल है ये। पानी होती है सवाली ओए हाँ जैसे कि आप जाओगे ना तो आपको ये खींच लेगी, पैरों से खींच लेगी या कोई हाथ से। गहरी है काफी। ये यहाँ पे रखी वाइल्ड एंगल पे, यहाँ पे जितना समुंदर है ना गहरा, उससे भी कहीं ज्यादा गहरी है। यार भाई यहाँ से भी आया। आजा हैं? किसी को पता हो मैंने सुना कि वैसे तो मुझे पानी से इतना डर लगता है। हिरन चल ऊपर कर, हिरन हम नहीं है ऊपर रख। पर पंजों के निशान तो दिखाना जरूरी है ना। तो अब ये जहाँ जा रहे हैं ये डैम है। इज दिस अ डैम? नो नहीं मैं कैसे देखूंगी। इट्स वेरी डिफिकल्ट। मेरे को डर लगता है पानी से। तैरना नहीं आता, सीधे बोलो। तैरना नहीं आता मुझे। पानी चेक करो यार, इतना पानी तो मैंने जिंदगी में नहीं देखा। बहुत उगी है। वो कॉर्नर में देखो तो ब्लैक कलर का आ रहा है। यार यहाँ पे अगर फिश है तो। और ये हमारे चाचा श्री, जिनको डर बिल्कुल भी नहीं लग रहा है। चाचा श्री मैं तो इसलिए गाड़ी बैठ तो गाइस ये हमारी खड्ड है, तो खड्ड में हम मस्ती कर रहे हैं। तो ऑलमोस्ट हमारा व्लॉग भी हमें ख़त्म करना चाहिए अभी। चढ़ेले फूके तेरे डेले। तो गाइस आज का व्लॉग यहीं तक था। हमने आपको बहुत अच्छी जगह विजिट कराई। हम फाइनली खड्ड में आए हुए हैं गाइस। इतना मजा गाइस इतना मजा आ रहा है गाइस। ये मेरी भैंस है गाइस। तो हमने इतनी मस्ती करी यहाँ पे आके, पर हम बताएंगे नहीं हमने क्या क्या करा है। आप सारे व्लॉग में पहले देख लेना। और व्लॉग अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कमेंट कर दें। डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब आवर चैनल। और अच्छे ऐसे नए नए ब्लॉग के लिए मेरे को कमेंट करें। अभी मैं 2 दिन और हूँ हिमाचल, तो मैं आपको एक टेम्पल है, वो कौन सा टेम्पल है? ये शिव मंदिर है और बहुत अच्छा है वो शिव मंदिर। तो मैं आपको वो भी दिखा दूंगी। तो अब के लिए बाय। लव यू भैंस। बाय।